हेलो फ्रेंड्स, मैं फार्मासिस्ट अरविंद कुमार। स्वागत है एक बार फिर अरविंद फार्मेसी यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे आस्थालिन सिरप के बारे में, जानेंगे इसके बारे में और जानेंगे इसका यूज कब और किस किस परेशानी में किया जाता है और कितना डोज होता है सही, और इसको लेने के बाद किसी किसी में क्या साइड इफ़ेक्ट दिखता है, और लास्ट में जानेंगे इसको लेने से पहले क्या प्रिकॉशन रखना चाहिए। तो सब जानेंगे इस वीडियो में, तो बना रहिए वीडियो को अंत तक देखिए। आइए बात करते हैं आस्थालिन सिरप के बारे में। तो यह सिप्ला कंपनी का दवा आता है और 100 ml का बोतल आपको 19 रुपये में मिल जाएगा। बात करें तो ये सिप्ला एक बहुत बड़ी कंपनी है और उसका ये पॉपुलर ब्रांड है, जो कि यह चीप और बेस्ट मेडिसिन में आता है। ये आपका कंपोजिशन इसमें ये होता है, सॉल्बुटामॉल सल्फेट 2 mg में पर 5 ml में आता है। सॉल्बुटामॉल सल्फेट जो कि एक तरह का ब्रोंकोडाइलेटर है। ये क्या करता है, हमारे लंग्स में ब्रोंकाई होते हैं और ब्रोंकाई किसी तरह से सिकुड़ गए हैं या कफ या डस्ट या ऐसी कुछ चीज़ के चलते पहले का अपेक्षा उसका सुराख पतला हो गया है, तो क्या करता है सॉल्बुटामॉल सल्फेट जो कि ब्रोंकाई को डायलेट करता है, जिसके चलते पहले के हिसाब से आपका ब्रोंकाई हो जाता है और प्रॉपर ऑक्सीजन सप्लाई होता है लंग्स को, जिसके चलते सांस फूलने की समस्या ठीक हो जाता है और खांसी जैसी समस्या से। बात करें तो इसका यूज जैसे कि अस्थमा में किया जाता है और सूखी खांसी में किया जाता है, बलगम वाली खांसी में भी किया जाता है, जैसे कि आपको सांस की समस्या हो, फूलने की खांसी के साथ साथ, तो उसमें इस्तेमाल किया जाता है। ऑपरेटिव पल्मोनरी डिजीज जो कि एक तरह का लंग्स की प्रॉब्लम होता है। इसमें क्या होता है कि ब्रोंकाई पहले का अपेक्षा पतला हो जाते हैं और जिसके चलते ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाता है लंग्स में और सांस फूलने लगता है। तो क्या करता है, ब्रोंकाई को डायलेट कर देता है और पहले के नॉर्मल हिसाब में ला देता है, जिसके चलते ऑक्सीजन पूरा सप्लाई होता है और सांस नहीं फूलता है। ये काम था सॉल्बुटामॉल सल्फेट का। और आपको कहीं एलर्जी की समस्या है तो उससे के जगह पे जाने से पहले आप इसमें ले लेंगे इसको, तो वहाँ पे आपको एलर्जी से खांसी नहीं होगा। और जैसे कि आप एक्सरसाइज करते हैं, सांस फूलने लगता है, तो आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो एक्सरसाइज के समय आपका सांस भी नहीं फूलेगा। इन सब चीज़ों में इसको इस्तेमाल किया जाता है। और डोज एडल्ट व्यक्ति का ये 5 ml सुबह 5 ml शाम को चलता है, किसी किसी में 10 ml सुबह 10 ml शाम को चलता है ज़रूरत के हिसाब से। और 5 साल से ऊपर वाले बच्चों में 2.5 ml सुबह 2.5 ml शाम को चलाया जाता है। लेकिन ध्यान रहे, आप लेने से पहले अपने डॉक्टर से राय लेकर तब लें, क्योंकि शेड्यूल एच का ड्रग है और किस तरह से की परेशानी है, कैसा है, उसके हिसाब से किसी दवा का डोज और यूज बनता है। बात करें तो इसका साइड इफ़ेक्ट ये होता है, जैसे कि आपको सर में दर्द होगा, घबराहट होने लगेगा, हार्ट रेट बढ़ जाएगा, नौजिया होगा, वोमिटिंग होगा, स्किन पे एलर्जी होगा। इस तरह का समस्या अगर दिखाई दे तो समझ साइड इफेक्ट कर रहा है और बंद कर दें। प्रिकॉशन ये है कि आप लेने से पहले एक बार डॉक्टर से राय लेकर तब लें, और इसको पीने के बाद आधे घंटे तक पानी ना पिए, आधे घंटे तक कुछ खाए ना। ये प्रिकॉशन है। और ये रहा पूरा जानकारी आस्थालिन सिरप के बारे में। अगर अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह से आपको मेडिसिन के बारे में रेगुलर जानकारी मिलता है इस चैनल पर। धन्यवाद।